दोस्तों वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल फार्मर बॉय घनौची। दोस्तों स्वागत है आपका इस चैनल में। तो दोस्तों आज हम निकल चुके हैं नया ओला के लिए और आज हमारे लिए ट्रैक्टर को धुलवाना है, इसको वॉश करवाना है बढ़िया। और हमारे ट्रैक्टर का दोस्तों एक जो टायर है ये वाला, ये टायर दोस्तों ज़्यादा घिस गया है, तो इस टायर को इस साइड करना है और इस टायर को इस साइड करना है। इसलिए करना है कि इसका थोड़ा अलाइनमेंट गड़बड़ है दोस्तों, इसका अलाइनमेंट ठीक नहीं था, इसलिए ये दोनों साइड के टायर एकदम समतल नहीं चलते, थोड़ा एक साइड का टेढ़ा चलता है, तो ये वाला टायर ज़्यादा घिसा चुका है। तो दोस्तों अब इसको पलटवाते हैं, फिर इसके बाद में जब दोनों टायर एक समान हो जाएंगे फिर इसका अलाइनमेंट मिलवा देंगे, वरना फिर एक टायर हमेशा ऐसा ही घुटता हुआ चलेगा। तो अब निकलते हैं अपन टायर और इसको वॉश करवाने के लिए नया ओला। करवाएंगे। तो दोस्तों आ गए हैं दुकान पर, ये रही दुकान। अब यहाँ पे इनके दोनों को टायर पलटाएंगे दोस्तों, फिर इसको धुलवाते हैं बढ़िया से। तो दोस्तों महाराज के पास अभी समय नहीं है, बोल रहे हैं थोड़ी देर से करेंगे, तो तब तक हम लोग डीजल डलवाने चलते हैं। डीजल डलवा फिर आकर धुलवाते हैं इसको। दोस्तों निकलते हैं अब यहाँ से। पहुंच चुके हैं पेट्रोल पंप और यहाँ पे ट्रैक्टर में डीजल डलवाएंगे। ये अपना नया ओला वाला पेट्रोल पंप है और ये हम आ चुके हैं और यहाँ पे डलवाएंगे डीजल। तो अभी अपन इसमें 2900 का डीजल डलवाते हैं। तो दोस्तों इसमें डल रहा है 2900 का डीजल और ये आप देख सकते हो ये रेटिंग चल रही है इसमें। तो दोस्तों फाइनली अपना डीजल डल चुका है और अब निकलेंगे अपन अपने को जो रिप्लेसमेंट कराना थी ये दोनों का। तो दोस्तों फाइनली अब हमारा डल चुका है डीजल और हम निकलते हैं महाराज की तरफ। तो दोस्तों डीजल डलवाने के बाद अब हम चलते हैं फिर से दुकान पर, क्योंकि अभी महाराज बोल रहे थे कि पंचर उनको सुधारना है, अब सुधर गया होगा दोस्तों और अब हम पहुँचते हैं दुकान पे। तो दोस्तों अब डीजल डलवाने के बाद फिर से अपन पहुँच चुके हैं दुकान पर। अब करवाते हैं इसका काम और इसकी होगी धुलाई। तो दोस्तों अब हमारा हो गया है टायर पलटने का काम चालू। सो अभी ये टायर पलट के उस साइड जाएगा दोस्तों। महाराज जी लग चुके हैं अपने काम से। सो दोस्तों अभी बीच में
जैक लगाकर दोनों टायरों को अतपर किया जाएगा, फिर दोनों टायर खोले जाएंगे। आप देख सकते हो। तो दोस्तों एक साइड का टायर अपना खुल चुका है। एक टायर का अपना खुल चुका है। ये टायर पहुंचेगा उस साइड, यहाँ ये देखिए, और ये टायर इसका इस साइड यहाँ पे आ जाएगा। तो दोस्तों ये देख सकते हैं, अब ये वाला टायर फिक्स होगा यहाँ पे। तो दोस्तों ये कसाने लगा है। अब ये उस साइड का यहाँ, इस साइड का वहाँ पे जा रहा है। ये वाला टायर हो चुका है फिक्स, और अब गुरुजी कर रहे हैं ये इस साइड वाला फिक्स। ये आप देख सकते हो। तो दोस्तों दोनों टायर अपने लग चुके हैं। अब जैब उतरेगा। तो दोस्तों दोनों फाइनली दोनों टायर डर चुके हैं, चेंज हो चुके हैं एक दूसरे के साइड। तो अब टायरों का होता है काम ख़त्म, और अब इसके बाद महाराज जी करेंगे धुलाई का काम चालू। तो दोस्तों अब होता है अपने धुलाई का काम चालू, और अब महाराज अंदर से मोटर चालू करेंगे और धुलाई का काम चालू, मोटर चालू हो जाएगी। ये देख सकते हो। बस दोस्तों धुलने ही वाला है अब अपना ट्रैक्टर। तो दोस्तों हमारा दोनों काम हो चुके हैं, ट्रैक्टर की धुलाई और टायर पलटने का काम। तो दोस्तों अब निकलते हैं घर के लिए और मिलते हैं अगली वीडियो में।